I welcome you all on the one short lecture on control and coordinate. Length and this lecture board examination. This lecture will be very effective and informative. Let's see and try to compile all these regarding the plants and animals and what how the control and coordination is going to be regulated. Plant as well as the animals and higher living organism and lower living organism. So in this lecture, one short video deals with the only plants and the animals and higher living organisms. Human के बारे में हम लोग क्या करेंगे? Discuss करेंगे. Start with the lecture. हमारे तुम लोग brain है, nerve system, the part of it that is my heart. और इससे आपको clear है कि यहाँ पे हम पढ़ने जा रहे हैं. One shot. First of all, what we are going to lecture, that is your, what we are going to discuss about in this lecture, that is your control and coordination in plant, control and coordination in plant, like tropic moments. Okay, in plants what we are going to discuss is the tropic moment. After that plant hormones, that is called as the phytohormones. Okay, then control and coordination in the animals, control and coordination in animals, all right. Nervous system, nervous system बच्चा, और क्या पढ़ेंगे? Brain पूरा, that is your reflex action and arc, reflex arc and then animal hormone. First of all, what is the meaning of control and coordination? The control means regulate the things, and coordination with the help of the some coordinating things. The animals may the coordination more coordination was takes place here. Coordination has occur with the help of our nervous system, that is the neurons, nervous system, and with the help of the phytohormones. Sorry, not phytohormones, with the help of the plant hormones. Oho, with the help of the animal hormones. The help of the hormones. The help of the All right, so let's discuss about all these things. And the coordination is takes place with the help of the nervous system, that is called as the neural coordination. This is considered as the neural coordination, and the coordination was taken place with the help of the hormones, that is called as the hormonal coordination. Hormonal coordination. All right, let's see the examples like neural coordination. All the voluntary involuntary actions like walking, reading, blinking of eyes, aise. Theek hai, what about the hormonal coordination? Regulation of growth and development. Regulation of blood glucose level in our body. Regulation of blood glucose level in our body. ETC. Here is also ETC. तो बहुत सारे functions होते हैं जिनको हम लोग coordination मिला करके कहते हैं, that is called as the coordination. Okay. So
these are the topic in we are going to discuss in this chapter. Let's start with the neurons, structure of the neurons. Okay, the structure of neurons. न्यूरॉन्स की स्ट्रक्चर हम सबसे पहले इसलिए पढ़ते हैं बिकॉज इट इज द फंक्शनल यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम. हमारे नर्वस सिस्टम का दिस इज द मेन फंक्शनल यूनिट. अगर हम इसको लेबल्ड करते हैं, ठीक है, अगर हम इसको लेबल्ड करते हैं तो दीज आर कॉल्ड एज द डेंड्राइट्स. ओके, दीज आर न्यूक्लियस. एक्सॉन्स तो कहते हैं साइटोन. पूरा सेल के स्ट्रक्चर को कहते हैं हम लोग साइटोन, साइटोप्लाज्म. नाउ दिस गैप बिटवीन द टू एक्सॉन इज कॉल्ड एज द नोड ऑफ रैनवियर. एंड दिस डायग्राम इज गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, एंड दिस इज कॉल्ड एज ये डॉट डॉट इस तरीके से स्ट्रक्चर है नॉब लाइक बॉल के जैसे. दिस इज कॉल्ड एज द सिनेप्टिकल नॉब. ओके, एंड दिस एंडिंग इज कॉल्ड एज द एक्सोनल एंड या नर्व एंडिंग. दिस इज द मेन कंडक्टिंग यूनिट और यू कैन से मेन मैसेजिंग ट्रांसफरिंग यूनिट ऑफ द नर्वस सिस्टम. दिस इज कॉल्ड एज द न्यूरॉन्स. देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स. अगर हम इसका टाइप्स देखें तो टाइप्स हम बहुत टाइप का पढ़ते हैं बच्चा, बट व्हाट आर द टाइप्स लाइक यूनिपोलर न्यूरॉन्स, मल्टीपोलर्स, सुडोपोलर. ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ डेंड्राइट्स और नंबर ऑफ एक्सॉन के बेसिस पे यूनिपोलर, सुडोपोलर या मल्टीपोलर्स न्यूरॉन्स को हम कैटेगराइज करते हैं. एंड दीज आर दिस वन इज द एग्जांपल ऑफ दिस वन इज द स्ट्रक्चर ऑफ योर मल्टीपोलर न्यूरॉन्स जो कि हमारे मोस्टली सेंसरी ऑर्गन में पाए जाते हैं. अच्छा, ये करते क्या है, ये मैसेज को ट्रांसफर करते हैं. कहाँ से? हमारे रिसेप्टर से लेके हमारे ब्रेन तक, हमारे स्पाइनल कॉर्ड तक. ठीक है, ये मैसेज को ट्रांसफर करते हैं और फिर उस मैसेज को रिवर्स बैक ले आते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, एक्शन परफॉर्म करते हैं. इफ द मैसेज इज लाइक थिंकेबल करने वाला है, जैसे इफ यू आर आफ्टर 10th यू आर गोइंग टू बी आउट फॉर मैथमेटिक्स और बायोलॉजी, सो यू विल थिंक अबाउट दैट. तो दिस इज द सिग्नल ऑफ योर थिंकिंग. किसी ने पूछ लिया भाई क्या लेना है तुझे, मैथ लेना है कि बायोलॉजी ऑप्ट करनी है, तो आप उसको पहले सोचोगे. ठीक है, तो ये किसी ने कुछ बोला है, ये आपके हियरिंग फोनोरिसेप्टर से कान में गया और वहां पे न्यूरॉन्स उस रिसेप्टर से सिग्नल्स को एक्सेप्ट करेंगे और ये पहुंचाएंगे कहाँ पे, ब्रेन में. ठीक है, ब्रेन में आप सोचोगे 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 समझोगे कि हमारे क्या वीक पॉइंट्स हैं, हमारे क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं एंड ऑल सारी चीजें, सारे डाटा को रिलेट करने के बाद आप फिर उसके ऊपर क्या लोगे, एक्शन लोगे. तो जो मैसेजेस हमें थिंक करके, हमें पूरा प्रोसेसिंग करके एक्शन लिए जाते हैं, that action was like given by the yeah that action was taken place with the help of the brain. और अगर कोई hot pot पे आपने हाथ रख दिया है, ठीक है, या आपने आपको अगर चींटी काट कर रही है, बाइट कर रही है चींटी, तो अब क्या करोगे, वहां तुरंत चींटी को हटाओगे, अपना हाथ हटाओगे, ऐसा नहीं कि आप उसके लिए सोचोगे. तो दैट एक्शन इज द रिफ्लेक्स एक्शन, ऑन ऑफ द शडन लिया जाता है और वो ब्रेन में नहीं पहुंचाया जाता है, ये स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ये एक्शन ले लिया जाता है. तो हमारे पास दो जगह से एक्शन लिए जाते हैं, वन जो शडन लेना होता है, वन जो थिंक करके लेना होता है. इफ द एक्शन इज थिंकेबल, बहुत सोच समझ के लेना होता है, तो वो एक्शन जाता है कहाँ, ब्रेन के पास. और अगर सडन लेना होता है, दैट एक्शन वॉज टेकन विद द हेल्प ऑफ आवर स्पाइनल कॉर्ड. तो क्या एक सिंगल न्यूरॉन इज सफिशियंट फॉर द टेकिंग द एक्शंस या ट्रांसफरिंग द मैसेजेस? नो, दिस सिंगल न्यूरॉन इज नॉट इनफ. सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू, द व्हाट आर द मेन अफेक्टिव वे, व्हाट आर द डिफरेंट वे टू ट्रांसफर द मैसेजेस? सो हम ये देखते हैं कि वन न्यूरॉन इज कनेक्टेड विद अनदर न्यूरॉन, देन सेकेंड वन इज थर्ड, थर्ड विद द फोर्थ. इस तरीके से ये न्यूरॉन्स का कनेक्शन हमें देखने को मिलता है. सपोज दिस वन इज द वन न्यूरॉन्स, ये जॉइंट होंगे दूसरे न्यूरॉन से, ये जॉइंट होंगे तीसरे न्यूरॉन से, ये जॉइंट होंगे चौथे न्यूरॉन से. लाइक दिस स्ट्रक्चर इज लाइक दिस वन. ओके, इस तरीके से ये क्या होते हैं, ओफो जॉइंट्स होते हैं.
न्यूरॉन नंबर 1, N1, N2, N3, N4. These are the way to joining the neurons. अब ये जब joins करते हैं जहां पे, तो कहां पे? एक का यहां पे tail है, यानी कि nerve end है, and दूसरे का बेटा देखोगे क्या head है. This one is the head. जो head है इसका dendrite है, और जो tail है इसका synaptic knob. इसके बीच में यहाँ पे ज्वाइनिंग होती है, एंड दिस ज्वाइनिंग इज कॉल्ड एज द सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स. ओके, दिस ज्वाइनिंग इज कॉल्ड एज द सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स. ओके, अब इस ज्वाइनिंग के गैप में, यहाँ पे ज्वाइनिंग के बाद कुछ गैप हो जाते हैं, दे सीक्रेट सम केमिकल्स, और ये इलेक्ट्रिकल केमिकल्स के फॉर्म में सिग्नल्स ट्रांसफर होते हैं. ओके, सो लेट्स डिस्कस अबाउट द न्यूरोमस्कुलर जंक्शन. न्यूरोमस्कुलर जंक्शन क्या होता है? इट इज द मसल्स और न्यूरॉन्स के बीच का जंक्शन होगा. नाम से क्लियर हो रहा है, द न्यूरो मतलब क्या होगा? न्यूरॉन्स, एंड मस्कुलर का मतलब क्या होता है? मसल्स. अब बेटा यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये न्यूरॉन्स सिग्नल्स को लेके गया. यहाँ पे हमारे पास क्या है? सपोज स्किन है, स्किन हैव द रिसेप्टर, ठीक है, सेंसरी ऑर्गन है, तो रिसेप्टर ने सिग्नल को यहाँ भेज दिया डेंड्राइट्स में. ये गया कहाँ पे हमारे पास? स्पाइनल कॉर्ड में. स्पाइनल कॉर्ड से सिग्नल फिर रिवर्स बैक होके आएगा जब हमें एक्शन लेना होगा तो, और एक्शन लेके आने के बाद इट विल जॉइन विद द मसल्स, और मसल्स को बताएगा कि हमें क्या एक्शन लेना है. अगर हमें चींटी काट रही तो हमें तुरंत हटा देना है हाथ को. तो यहाँ पे न्यूरॉन्स और मसल्स का जंक्शन होता है, ज्वाइनिंग होती है, दैट पॉइंट इज कॉल्ड एज द न्यूरोमस्कुलर जंक्शन. तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन इज आल्सो कॉल्ड एज द मायोन्यूरल जंक्शन, इज द कनेक्शन बिटवीन द मोटर न्यूरॉन्स एंड द मसल्स फाइबर. किसके किसके बीच का कनेक्शन होता है? दिस वन इज योर मोटर न्यूरॉन्स. मोटर न्यूरॉन्स सिग्नल्स को रिवर्स बैक लेके आती है, रिवर्स बैक यानी कि एक्शन वाले सिग्नल्स को लेके आती है, और सेंसरी न्यूरॉन्स जो होती हैं लेके जाती हैं सिग्नल्स को, ठीक है, और रिले न्यूरॉन्स वहां स्पाइनल कॉर्ड्स में पाई जाती हैं. तो भाई ये मोटर न्यूरॉन्स एंड मसल्स के बीच का जो जंक्शन होता है, कनेक्शन होता है, दैट इज कॉल्ड एज द न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, एंड दीज न्यूरॉन्स आर द साइट एट विच न्यूरॉन्स ट्रांसमिट सिग्नल फ्रॉम द ब्रेन टू मसल्स फाइबर एंड कोजिंग इट कॉन्ट्रैक्ट. जहां पे हम लोग क्या करते हैं? एक्शन परफॉर्म करते हैं. दिस इज कॉल्ड एज द न्यूरोमस्कुलर जंक्शन. ये कैसे होता है इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि दिस इज योर मोटर न्यूरॉन्स जो सिग्नल्स को लेके आ रही हैं. ये मसल्स के ऊपर यहाँ पे जॉइंट्स हो गई. जब ये मसल्स के ऊपर जॉइंट्स हो गई, लाइक अपना एक्शन परफॉर्म करने का इनका टाइम हो गया, देन इट्स फॉर्म द सिनेप्टिकल वेसिकल्स के फॉर्म में, केमिकल्स के फॉर्म में सिग्नल्स आ रहे हैं. ये केमिकल्स जैसे ही इधर आएंगे ये ब्रेक होंगे, एंड कुछ केमिकल्स सिक्रेट होंगे इस वेसिकल से, जैसे कि एसिटोकोलिन हो गए, या न्यूरो जिसको हम लोग न्यूरो ट्रांसमीटर कहते हैं. दिस केमिकल्स इज कॉल्ड एज द न्यूरो ट्रांसमीटर, और उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं? अपना एक्शन परफॉर्म करते हैं. अब एक्शन हमारा अगर रिफ्लैक्स एक्शन है, रिफ्लैक्स एक्शन यानी कि सडन लेने वाला एक्शन है, तो वो होता क्या है? इट इज द सडन इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्सेस टू स्टिमुलाई. स्टिमुलाई क्या होती है? इट इज द इन्वायरमेंटल कॉज. इन्वायरमेंटल कॉज कह सकते हो, जो बाहर से हमें मिलती है, इन्वायरमेंट से हमें मिलती है, दैट इज कॉल्ड एज द स्टिमुलाई. अब ये स्टिमुलाई It has to organize to quickly adapt in adverse circumstances. अच्छा, एक one more thing कि reflex action का evolution human में क्यों हुआ? Reflex action का बेटा evolution human में इसलिए हुआ कि अगर reflex action evolved नहीं हुआ होता, तो हम लोग सारा जो signals है, सारा जो message है, सारे जो responses है, वो brain के through करते, and brain is very slow as compared to reflex action. तो उस केस में अगर आपको चींटी काट रही होती तो आप सोचते कि क्या करूं, इसको हटाऊं कि रहने दूं, तो फिर मन में आता यार बेचारे का खाना तो हम ही है, रहने देते हैं, वो काट काट के फिर मार देती है आपको, ठीक है. तो ऑन ऑफ द सडन एक्शन लेने के लिए अवर बॉडी हैव इवॉल्व एंड डिफाइंड और मॉडिफाइड इन टू ए रिफ्लैक्स एक्शन, बिकॉज रिफ्लैक्स एक्शन का मॉडिफिकेशन या इवोल्यूशन ऑफ
रिफ्लेक्स एक्शन इज फॉर द क्यों हुआ फॉर द क्विक रिस्पॉन्स फॉर द क्विक रिस्पॉन्स टू एनी एक्टिविटी किसी एक्टिविटी को लेकर के क्विक रिस्पॉन्स के लिए इसका इवोल्यूशन हुआ है एंड इस पाथवे को जिससे ये रिफ्लेक्स एक्शन परफॉर्म किया जाता है दैट इज कॉल्ड एज द रिफ्लेक्स आर्क. जैसे मान लो दिस इज योर स्किन, स्किन हैव द रिसेप्टर न्यूरॉन, स्किन से स्टिमुलाई मिली है हमें, इट गिव द स्टिमुलाई, जैसे कि आपने गर्म तवे पे हाथ रख दिया, ठीक है, देन हियर इज द रिसेप्टर, रिसेप्टर न्यूरॉन्स, रिसेप्टर न्यूरॉन्स सिग्नल्स को रिसीव करते हैं, ले जाके पहुंचाते हैं ये कहाँ पे, यहाँ पे स्पाइनल कॉर्ड है, स्पाइनल कॉर्ड में, स्पाइनल कॉर्ड हैव द रिले न्यूरॉन्स, इट्स रियलाइज द सिग्नल्स, ऐसे लंबी सी लाइन होती है, दिस इज कॉल्ड एज द रिले न्यूरॉन, रिले न्यूरॉन्स सिग्नल्स को भेज देते हैं कहाँ पे, मोटर न्यूरॉन में, और मोटर न्यूरॉन से सिग्नल्स आता है कहाँ बेटा, इफेक्टर में, इफेक्टर कह लो या तुम मसल्स कह सकते हो, एक्शन लिया जाता है, यह इसी जंक्शन को हम लोग कहते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन. तो यहाँ पे सेंसरी ऑर्गन है, सेंसरी ऑर्गन ने अपने रिसेप्टर्स के पास सिग्नल को भेजा, वहां से जो सेंसरी न्यूरोन है, ठीक है, सेंसरी न्यूरोन्स ने रिसेप्टर न्यूरोन्स और यू कैन से सेंसरी न्यूरोन, रिसेप्टर से सेंसरी न्यूरॉन ने सिग्नल्स को रिसीव किया, ये भेजा स्पाइनल कॉर्ड में, स्पाइनल कॉर्ड के पास क्या था रिले न्यूरॉन, रिले न्यूरॉन ने सिग्नल्स को भेजा मोटर न्यूरॉन्स में, मोटर न्यूरॉन से आया इफेक्टर. तो अगर हम पाथवे की बात करें तो व्हाट विल बी द पाथवे, तो पाथवे ये हो जाएगा भाई सेंसरी ऑर्गन, ठीक है, सेंसरी ऑर्गन से सिग्नल जाएगा सेंसरी न्यूरॉन, सेंसरी न्यूरॉन, सेंसरी न्यूरॉन से सिग्नल जाएगा आपका रिले न्यूरॉन, रिले न्यूरॉन से सिग्नल जाएगा मोटर न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन से सिग्नल जाएगा इफेक्टर, और यू कैन से मसल्स, क्लियर, ठीक है, दिस इज द पाथवे टू ट्रांसफर द सिग्नल और उसका रिवर्स बैक आके एक्शन लेने का सिग्नल. अगर हम एक सिंगल न्यूरॉन्स में बात करें कि सिंगल न्यूरॉन्स में कैसे सिग्नल जाते हैं, हेयर इज द न्यूरॉन का स्ट्रक्चर, यहाँ तो सिंगल न्यूरॉन्स में सिग्नल्स कैसे जाएंगे भाई, डेंड्राइट, ठीक है, डेंड्राइट से कहाँ जाएंगे एक्सॉन, और एक्सॉन से कहाँ जाएंगे एक्सोनल, एक्सोनल एंड, इस तरीके से सिग्नल डेंड्राइट टू एक्सॉन सिग्नल का ट्रांसफर होता है. ओके, सो व्हाट आर द डिफरेंट एग्जांपल्स ऑफ द रिफ्लेक्स एक्शन, लाइक ब्लिंकिंग ऑफ आई, स्नीजिंग, आपने छींक दिया दैट इज स्नीजिंग, यावींग, बहुत ऐसे नींद आ रही है, ठीक है, यावींग, सडन विथड्रॉल ऑफ द हैंड टचेस हॉट ऑब्जेक्ट, जैसे गर्म चीजों को, बहुत हॉट चीजों को टच किया और हटा लिया हाथ, this is the action of the reflex action, closing of eyelids when beams of light suddenly falls, aise bahut tez se agar light aapko pad jati hai turant aankh band kar lete ho, this is also the example of a reflex action, secretion of saliva in mouth after seeing the very delicious food or sweets, dekhne ke baad muh mein jo pani aa jata hai saliva, that is the action of reflex action, isko aap soch samajh ke saliva nahi laate ho, apne aap aa jata hai, theek hai, next हम लोग डिस्कस करेंगे कि दीज ऑल कंट्रोल विद द हेल्प ऑफ द नर्वस सिस्टम. तो हमारे बॉडी में दो टाइप के सिस्टम पाए जाते हैं न्यूरॉन्स के लिए, अगर हम डिस्कस करें, वन इज द नर्वस सिस्टम एंड सेकेंड वन इज द पेरिफेरल सिस्टम, पेरिफेरल नर्वस. इस डायग्राम से मैं क्लियर कट तुम्हें बता दूंगी कि कैसे सिग्नल्स ट्रांसमिट होते हैं और कहां से एक्शन लिए जाते हैं, जरा इसको बहुत गौर से करना, अगर ये आपने पढ़ लिया ना तो पूरा पूरा मतलब एनिमल्स का हार्मोन को छोड़ करके सब कुछ फंक्शन यहां पे आपको समझ में आ जाएगा कि रिफ्लेक्स एक्शन और थिंकेबल एक्शन क्या होता है. देखो
पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बेसिकली वो नर्वस सिस्टम होता है जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से अटैच होते हैं सारे न्यूरॉन्स, जैसे हमारे चेस्ट कैविटी के न्यूरॉन्स हो गए, हैंड के न्यूरॉन्स हो गए, बाकी हर जगह के जो चिक के, लिप के, आई के, हर जगह के जो न्यूरॉन्स है जो ब्रेन से डायरेक्ट अटैच हैं, तो वो कहलाते हैं हमारे पास क्या, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, सॉरी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, नॉट सेंट्रल, सॉरी सॉरी। नर्वस सिस्टम में क्या क्या चीजें आएंगी बच्चा, नर्वस सिस्टम में आएगा ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड, इसके अलावा जो न्यूरॉन्स हैं हमारे पास, दीज आर द पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। द पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पीएनएस आर द न्यूरल टिश्यूज आउटसाइड ऑफ द सेंट्रल नर्वस सिस्टम, सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बाहर जितने भी न्यूरल टिश्यूज हैं दैट इज कंसिडर एज ए पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। तो सबसे पहला एक्शन क्या लिया जाएगा, लेट्स सी। सबसे पहले हमारे पास क्या है, रिसेप्टर्स। रिसेप्टर्स आर द सेंसरी स्ट्रक्चर्स दैट डिटेक्ट द चेंजेस इन द इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। जो भी स्टिमुलाई को रिसेप्टर क्या करें, सेंस कर रहे हैं, स्टिमुलाई को सेंस करने के बाद ये द सेंसरी डिवीजन ऑफ द पीएनएस ब्रिंग्स इंफॉर्मेशन टू द सीएनएस। अब वहाँ पे उस सिग्नल्स को डिवाइड कर देते हैं, डिवाइड करके ये देखते हैं कि ये सिग्नल जो है वो सोमैटिक न्यूरॉन्स के थ्रू जाएगा या ये सिग्नल जो है स्पेशल सेंसरी रिसेप्टर के थ्रू जाएगा। तो सोमैटिक न्यूरॉन्स के थ्रू कौन से जाएगा, जैसे प्रोवाइडिंग पोजिशन, टच, प्रेशर, पेन एंड टेम्परेचर, सेंसेशन, ये सिग्नल्स हमारे जाएंगे सोमैटिक न्यूरॉन्स के थ्रू। और स्पेशल सेंसरी रिसेप्टर के थ्रू कौन जाएगा, सेंसेशन, स्मेल, टेस्ट, विजन, बैलेंसिंग, हियरिंग, ये सिग्नल जाएगा हमारा स्पेशल न्यूरॉन्स के थ्रू। अब देखो ये सिग्नल्स डिवाइड हो गया, अब इस सिग्नल्स का जाएगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड में। यहाँ पे बेटा होगा प्रोसेसिंग, यहाँ पे थर्ड, इसके बाद क्या होगा, डिविजन के बाद प्रोसेसिंग। अब सिग्नल तो लेके गए हैं ये, इसके बाद ये क्या करेंगे, इसको प्रोसेसिंग यानी कि बताएंगे कि हमारा ये सिग्नल ब्रेन तक जाएगा कि खाली स्पाइनल कॉर्ड तक रह जाएगा, ठीक है। और इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग होती है जिसमें कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पूरा कॉन्ट्रीब्यूशन रहता है। अब प्रोसेसिंग होने के बाद ये डिवाइड्स करेंगे, मतलब मोटर न्यूरॉन में भेजेंगे, यहाँ पे क्या है रिले न्यूरॉन, और यहां से सिग्नल जो यहां तक गया है विद द हेल्प ऑफ द सेंसरी न्यूरॉन, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे रिले न्यूरॉन, रिले न्यूरॉन से सिग्नल आ जाएगा कहाँ पे बच्चा, मोटर न्यूरॉन। अब ये मोटर न्यूरॉन्स देयर इज द मोटर कमांड्स फ्रॉम सीएनएस टू पेरिफेरल टिश्यूज एंड द सिस्टम। अब ये कमांड लेके रखती है, और ये कमांड लेके दे किसको देगी, या तो सोमैटिक नर्वस सिस्टम को देगी या तो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को देगी। और अगर ये कमांड हमारा स्केलेटल मसल्स के लिए होगा तो ये किसके किसके पास जाएगा, सोमैटिक नर्वस सिस्टम के पास। और ये मसल्स के लिए होगा, कार्डियक लेग पंपिंग ऑफ द हार्ट के लिए होगा, या एडिपोज टिश्यू के लिए होगा, ग्लैंड्स के लिए होगा, स्मूथ मसल्स के लिए होगा, तो ये किसके पास जाएगा, एएनएस के पास, यानी कि ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के पास। इनवॉलेंट्री एक्शंस कह सकते हो, यहाँ पे इधर आएगा, दिस इज योर इनवॉलेंट्री एक्शंस, और यहाँ पे बेटा वॉलेंट्री एक्शंस, तो ये कहा जाएगा वॉलेंट्री एक्शंस के कमांड जो होंगे मोटर डिवाइड कर देगा, मोटर डिवाइड करके ये बताएगा कि अगर आपका स्केलेटल मसल ने मलने के लिए कोई एक्शन है तो वो सोमैटिक नर्वस सिस्टम रिसीव करेगा, और आपका हार्ट पंपिंग का सिग्नल्स है या इस टाइप के कोई सिग्नल्स है जो इनवॉलेंट्री वाले होते हैं तो उसको कौन रिसीव करेगा बच्चा, उसको रिसीव करेगा हमारा एएनएस। तो एएनएस, पीएनएस, सीएनएस हम लोग पढ़ते हैं, सीएनएस सेंट्रल नर्वस सिस्टम, पीएनएस पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, एएनएस ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, एंड सीएनएस सॉरी एसएनएस सोमैटिक नर्वस सिस्टम। दीज आर द मैकेनिज्म के कैसे ये सिग्नल्स ट्रांसफर होते हैं, पाथवे मैंने ऑलरेडी आपको डिस्कस करा दिया है। नेक्स्ट डिस्कस अबाउट द ह्यूमन ब्रेन। ये देखो ओरिजिनल पिक्चर है ब्रेन की, और ये थोड़ा सा सजा धजा के पिक्चर्स है ब्रेन की, तो भाई सजा धजा पिक्चर से थोड़ा और विजुअलाइज होती है चीजें, और इससे इसको हम लोग कोरिलेट करेंगे। तो एनाटॉमी ऑफ द ब्रेन में देखो, दिस इज द फ्रंटल लोब, ओके, पेरिएटल लोब, ऑसिपिटल लोब, यस, एंड वन इज योर लिम्बिक लोब। तो ये जो होता है, दिस इज योर फ्रंटल लोब,
ठीक है, इधर होता है आपका पेरिएटल लोब, इधर होता है क्या ऑसिपिटल लोब, और इधर होता है आपका साइड में क्या, दिस वन इज द लिम्बिक लोब। तो ये ब्रेन का स्ट्रक्चर्स है। इसको और भी हम लोग विजुअलाइज करते हैं जरा इससे। जब हम इससे विजुअलाइज करेंगे तो हमारे पास क्या है, एक पूरा ये जो कवरिंग होती है ना ब्रेन का, ये दिस इज कॉल्ड एज द सेरिब्रम। इसको हम लोग क्या कहते हैं, पूरा खोपड़ी। और ये कवर्ड होती है हमारे स्केलेटल से, ठीक है, स्केलेटल से क्या है, कवर्ड है। और यहाँ पे एक फ्लूड भरा होता है दोनों के बीच में, दैट इज कॉल्ड एज अ सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूड। तो ये कवर्ड है और इसके अंदर जो फ्लूड है यहाँ पे, ताकि ये कोलैप्स ना करे, कॉन्ट्रैक्शन से बचे। और ये जो बीच बीच में गैप है ना, यहाँ पर भी फ्लूड भरा होता है। दिस फ्लूड इज कॉल्ड एज द सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूड। फ्लूड को क्या कहते हैं, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूड कहते हैं। अच्छा, अब नीचे से जरा सा इसको, पहले इधर एक और स्लाइड्स मैंने रखी है क्लासिफिकेशन। तो ब्रेन को हम तीन पार्ट्स में क्लासिफाई करते हैं, ए वन इज फोर ब्रेन, मिड ब्रेन एंड हाइंड ब्रेन। कितने पार्ट्स में कैटेगराइज करते हैं, तीन, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन एंड हाइंड ब्रेन। ओके, फोर ब्रेन के कौन कौन से पार्ट होते हैं, दैट इज द ऑल्फैक्टरी लोब्स, यानी कि ऑल्फैक्टरी स्मेलिंग वाला लोब्स होता है। सेरिब्रम, सेरिब्रम टू सेरिब्रल हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर से बना होता है ये पूरा पोर्शन होता है। एंड डाइनसेफेलॉन, ठीक है, ये तीन पार्ट्स होते हैं फोर ब्रेन के। मिड ब्रेन में बेसिकली पार्ट्स हम लोग अभी नहीं पढ़ते हैं, हायर क्लास में थोड़ा बहुत पढ़ते हैं, तीन पार्ट्स और। हाइंड ब्रेन में पॉन्स, सेरिबलम, मेडुला ऑब्लॉन्गेटा, ठीक है, पॉन्स, सेरिबलम, नॉट सेरिब्रम, सेरिबलम एंड मेडुला ऑब्लॉन्गेटा, ये तीन पार्ट्स होते हैं। अब जरा सा इस ब्रेन के स्ट्रक्चर पे आ जाओ, तो सबसे नीचे से अगर हम डिस्कस करते हैं चलना, तो ये हमारे क्या है, स्पाइनल कॉर्ड। ये तो भाई रिफ्लैक्स एक्शन लेगी, क्या लेगी, रिफ्लैक्स एक्शन परफॉर्म करेगी। इससे जरा सा ऊपर आएंगे इधर के साइड, तो हमें थोड़ा सा उठा हुआ कुछ दिखेगा। ओके, तो यहाँ दिस इज कॉल्ड एज द मेडुला ऑब्लॉन्गेटा। उसके ऊपर आ जाओगे, ये स्ट्रक्चर मिलता है, दिस इज कॉल्ड एज द पॉन्स, ठीक है, मेडुला ऑब्लॉन्गेटा, पॉन्स। और इसी के बगल में ये पत्ती के जैसे स्ट्रक्चर्स होता है, ये वाला, ये पूरा कवर्ड होता है एक्चुअली, और इसको खोलोगे तो इसमें लीफ लाइक इस तरीके से ये स्ट्रक्चर है, दिस इज कॉल्ड एज द सेरिबलम। तो पॉन्स, मेडुला एंड सेरिबलम, ये तीनों किसके पार्ट है बच्चा, दीज आर द पार्ट ऑफ योर हाइंड ब्रेन। हाइंड ब्रेन के ऊपर आ जाओगे तो आपको मिलेगा मिड ब्रेन, ठीक है, और मिड ब्रेन के ऊपर आ जाओगे तो क्या मिलेगा, फोर ब्रेन। ये देखो स्पाइनल कॉर्ड, दिस इज द सेरिबलम, दिस इज द मेडुला ऑब्लॉन्गेटा, और ये क्या है, पॉइंट, ये पूरा मेडुला ऑब्लॉन्गेटा, ये क्या है, पॉइंट्स है। यहाँ आ जाओगे मिड ब्रेन, और ये पूरा पोर्शन जो होता है, दिस इज द फोर ब्रेन का पार्ट होता है। तो फोर ब्रेन के पार्ट में ये आपका क्या है, सेरिब्रम, और इधर आपके क्या है, डायनसेफेलॉन। अब इन सब का फंक्शन देख लेते हैं कि फोर ब्रेन का क्या फंक्शन होता है। इट इज द मेन थिंकिंग पार्ट ऑफ द ब्रेन, जितना आप सोचते हो ये कौन, सोचने का काम कौन करता है आपका, फोर ब्रेन। इट हैज द रीजन व्हिच रिसीव द सेंसरी इंपल्सेस फ्रॉम वेरियस रिसेप्टर एंड सेपरेट द रीजन ऑफ फोर ब्रेन आर स्पेशलाइज्ड हियरिंग, स्मेल, साइट, सो ऑन। मतलब सुनना, देखना, स्मेल करना, थिंक करना, ये सब किसका पार्ट होता है, फोर ब्रेन का पार्ट होता है। दीज आर सेपरेटेड एरिया एसोसिएटेड वेयर द सेंसरी इंफॉर्मेशन इंटरप्रेटेड बाय पुटिंग द टुगेदर विद द इंफॉर्मेशन फ्रॉम अदर रिसेप्टर एज वेल। और जो इसमें क्या होती है, स्टोर होते हैं इंफॉर्मेशन जो हम लोग लेते हैं हाइपोथैलेमस में, जो स्टोर होते हैं, हाइपोथैलेमस इज द पार्ट ऑफ द फोर ब्रेन, तो वो हाइपोथैलेमस में होती है। तो ये किसका फंक्शन हो गया, फोर ब्रेन का, यानी थिंकिंग, विजुअलाइजेशन, साइटेशन, हियरिंग, इंफॉर्मेशन स्टोरेज, मेमोरी जो होती है आपकी, दीज आर द फंक्शन ऑफ योर फोर ब्रेन। तो बाकी दूसरे ब्रेन क्या करते हैं, जैसे कि मिड ब्रेन, मिड ब्रेन कंट्रोल्स मेनी इनवॉलंटरी एक्शंस, मोस्ट ऑफ द, अच्छा, वॉलंटरी एक्शंस बेसिकली कंट्रोल किए जाते हैं फोर ब्रेन के थ्रू, और इनवॉलंटरी एक्शंस मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन के थ्रू कंट्रोल किए जाते हैं। एंड इट इज स्मॉल पोर्शन ऑफ द ब्रेन दैट सर्व एज अ रिले सेंटर, रिले सेंटर, जहां पे रिले न्यूरॉन्स पाए जाते हैं, रिले सेंटर ऑफ द सेंसरी इंफॉर्मेशन फ्रॉम द आई एंड ईयर ऑफ द सेरिब्रम। आई और ईयर के लिए रिले सेंटर का काम करते हैं। एंड इट प्रोवाइड, इट कंट्रोल्स द रिफ्लेक्स मूवमेंट ऑफ द हेड, नेक,
आई मसल्स, इनके क्या होते हैं, जैसे आपका आंख अपने आप पलक झपकती रहती है, ठीक है, तो ये कौन रेगुलेट करता है, दिस वॉज रेगुलेटेड विद द मिड ब्रेन। हैंड ब्रेन का अगर हम फंक्शन देखें, इट कंट्रोल्स इनवॉलेंट्री एक्शंस लाइक ब्लड प्रेशर, सलाइवेशन, वॉमिटिंग बाई मेडुला ऑब्लिगेटा, वॉकिंग ए स्ट्रेट लाइन, राइडिंग ए बाइसिकल, पिकिंग अप द लाइक यूटेंसिल्स और आर्टिकल्स, कंट्रोल बाय द सेरिबलम, सेरिबलम इज द पार्ट ऑफ योर हाइंड ब्रेन एंड इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रीसियस वॉलेंट्री एक्शंस ऑफ मेंटेनिंग द पोस्चर्स एंड बैलेंसिंग ऑफ द बॉडी। तो पोस्चर्स और बैलेंसिंग, जैसे अगर मैं एक पैर रख रही हूँ तो दूसरा पैर हमारा कहाँ होना चाहिए कि हमारी बॉडी की बैलेंसिंग प्रॉपर बनी रहे, दैट वॉज डन विद द हेल्प ऑफ द हाइंड ब्रेन। तो हाइंड ब्रेन का फंक्शन होता है बैलेंसिंग का, इन्वॉल्व वॉमिटिंग सेंटर्स इसके पास होता है, मेडुला ऑब्लॉन्गेटा इसके पास बैलेंसिंग होता है, इसके पास वॉमिटिंग सेंटर होता है, ठीक है, और बहुत सारे इन्वॉलेंट्री एक्शन लाइक ब्लड प्रेशर वगैरह के भी रेगुलेटरी सिस्टम या रेगुलेटरी थिंग्स पाए जाते हैं। और व्हाट अबाउट मिड ब्रेन, मिड ब्रेन बहुत सारे इनवॉलेंट्री एक्शंस को रेगुलेट करती है, इट हैव द रिले न्यूरॉन्स फॉर द आई मसल्स, हियरिंग, और इसके पास सेरिबलम का पार्ट्स होता है। और फोर ब्रेन मोस्ट ऑफ द वॉलेंट्री एक्शंस लाइक थिंकिंग, वॉकिंग, मेमोराइजेशन, ये सारी चीज़ें क्या कौन रेगुलेट करता है, फोर ब्रेन रेगुलेट करता है। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट, दैट इज द ट्रॉपिज्म इन प्लांट, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन इन प्लांट में कैसे कंट्रोल, न्यूरल कोऑर्डिनेशन तो होता नहीं बिकॉज प्लांट डू नॉट हैव द वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम, तो इनके पास ट्रॉपिज्म कैसे होता है, ट्रॉपिज्म का मतलब होता है स्टिमुलाई के प्रति इनका एक्शन कैसे किया जाता है भाई, इनका एक्शन फोटोट्रॉपिज्म, फोटो मतलब लाइट, ठीक है, लाइट, जियोट्रॉपिज्म, जियो मतलब जियो वर्ड इज फॉर द ग्रेविटी, हाइड्रोट्रॉपिज्म, हाइड्रो यानी कि वाटर, केमोट्रॉपिज्म यानी कि केमिकल सब्सटेंस, ठीक है, हाइड्रो फोटोट्रॉपिज्म मोमेंट और बेंडिंग ऑफ bending of parts of plant towards the light, this is called as the phototropism, geotropism moment of part of plant according to gravity, ये अच्छा पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकते हैं, हर केस में पॉजिटिव नेगेटिव दोनों में हो सकते हैं। तो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म यानी कि ग्रेविटी के अकॉर्डिंग, ठीक है, Across the gravity, और अगर हम लोग नेगेटिव कह रहे हैं तो यानी कि अगेंस्ट द ग्रेविटी, तो नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म में एग्जाम्पल हम लोग पढ़ते हैं कि शूट का डेवलपमेंट, ग्रोथ ऑफ शूट, यहाँ पे पॉजिटिव में पढ़ते हैं ग्रोथ ऑफ रूट, ठीक है। इसी तरीके से हाइड्रोट्रॉपिज्म में हम लोग क्या पढ़ेंगे कि moment of parts of plants towards the water, that is called as a hydrotropism। For example, अगर एक गमला है तो आपका, इसमें आपने कोई प्लांट ग्रो कराया है, ठीक है, और ये इसके रूट है, एक साइड से हमेशा अगर आपने पानी वाटर को दे रहे हो, इधर से पानी डाल रहे हो इरिगेशन के लिए, इसको जो रूट है बच्चों ये इसके साइड, इस साइड पे बेंड कर जाती हैं, ठीक है, जिस साइड से वाटर आ रहा होता है, दिस इज द एग्जांपल ऑफ हाइड्रोट्रॉपिज्म। केमोट्रॉपिज्म की अगर बात करें तो मोमेंट्स अकॉर्डिंग टू केमिकल्स, इसमें हम लोग एग्जांपल पढ़ते हैं किसका, पॉलिनेशन या मोमेंट ऑफ फॉर्मेशन ऑफ पॉलिन ट्यूब, जिसका एग्जाम्पल कह सकते हो,
फॉर्मेशन ऑफ पॉलन ट्यूब, फॉर्मेशन ऑफ पॉलन ट्यूब. क्लियर. दीज आर कॉल्ड एज अ ट्रॉपिज्म. प्लांट डू नॉट हैव द नर्वस सिस्टम, लेकिन फिर भी वो स्टिमुलाई के प्रति लाइक जो भी चेंजेस देखने को मिल रहे हैं उसके प्रति कुछ तो मोमेंट्स वगैरह एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे. दिस इज कॉल्ड एज अ ट्रॉपिक मोमेंट्स और ट्रॉपिज्म. ओके, अब जैसे टच मी नॉट. हाँ, वन मोर थिंग इज दैट इज अ थिग्मोट्रॉपिज्म. व्हाट मेंशनड हियर, थिग्मो. थिग्मोट्रॉपिज्म फॉर द टच. दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ टच से अगर मोमेंट हो जाता है प्लांट्स में दैट इज द थिग्मोट्रॉपिज्म. और ये एक बेस्ट एग्जाम्पल देखने को मिलता है हमें टच मी नॉट प्लांट, दैट इज द मिमोसा प्यूडिका. मिमोसा प्यूडिका, ठीक है. टच मी नॉट प्लांट और मिमोसा प्यूडिका शोज द मूवमेंट इन द रिस्पॉन्स टू टच. इट श्रिंक्स बैक इन साइज. दिस इज कॉल्ड एज अ थिग्मो नास्टी. नास्टिक मोमेंट्स होते हैं, इसको हम लोग कहते हैं नास्टिक मोमेंट. तो दिस इज कॉल्ड एज द थिग्मो नास्टी. जैसे ये देखो, ये इसका ना लीफ है. आपने इसको ना टच कर दिया, इस पोर्शन को लीफ के टच कर दिया तो ये पूरा का पूरा श्रिंक हो जाएगा और बहुत देर के बाद ओपन होगा. दिस इज द टच मी नॉट प्लांट एग्जांपल ऑफ थिग्मो ट्रॉपिज्म. हियर इज सम प्लांट हार्मोन्स, फॉर एग्जांपल ऑक्सिन, फिब्रिलिन, साइटोकाइनिन, एथिलीन एंड एबिस्किस एसिड. दीज आर द सम प्लांट हार्मोन्स. अच्छा, इस इट इज़ अ डिटेल्ड अबाउट दिस हॉर्मोन्स. मैंने कहीं से ढूंढ करके आपके लिए लाया है एक डिटेल्ड वर्जन, लेकिन मैं एक मोटा मोटा आपको बता देती हूँ कि वॉट आर द फंक्शन ऑफ डिफरेंट हॉर्मोन्स इन ए सिंपल वे. लाइक ऑक्सिन को हम लोग कहते हैं दिस इज द ग्रोथ प्रमोटर. एक दूसरे पेज पे इसको मैं कर देती हूँ. तो मैं एक दूसरे पेज पे आपके लिए पूरा प्रॉपर कर दूं. तो ऑक्सिन, गिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, एथिलीन एंड एबिस्किस एसिड, दीज आर द हार्मोन्स जिसमें एथिलीन इज द गैसियस हार्मोन. दिस वन इज द गैसियस हार्मोन. यहाँ पे क्वेश्चन आता है एक कि क्यों अगर अनराइप कोई मैंगो है या कोई फ्रूट है उसको हम पैकेट में करके रख देते हैं तो वो क्या होता है, राइप हो जाता है. और क्यों पैकेट में रखते हैं, तो पैकेट में इसलिए रखते हैं बिकॉज एथिलीन इज द गैसेस हार्मोन. अगर हम उसको पैकेट में रखेंगे तो वो क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा. और उड़ जाएगी तो हमारा जो फ्रूट है वो राइप नहीं हो पाएगा. जस्ट बिकॉज ऑफ दैट वी पुट द फ्रूट्स इन अ पैकेट विद द एथिलीन हार्मोन्स. ओके, तो इसका एक छोटा सा लिस्ट मैं प्रोवाइड कर देती हूँ आपको. जैसे कि दिस हियर इज द फाइटो हार्मोन्स. अब ये ग्रोथ प्रमोटर है कि इनहिबिटर है, और इसके बारे में कुछ डिटेल्स देख देते हैं. जैसे कि फॉर एग्जांपल पहला फाइटो हार्मोन्स हमारे पास क्या है, ऑक्सिन. ऑक्सिन इज एक्ट एज ए ग्रोथ प्रमोटर. ग्रोथ प्रमोटर का मतलब होता है ये ग्रोथ को प्रमोट करता है, इनहांस करता है. ठीक है, दिस इज द ग्रोथ प्रमोटर. और इसका फंक्शन क्या होता है, किस चीज को करता है ये प्रमोट करने के लिए, स्टेम इलोंगेशन करता है. ये सेल डिवीजन नहीं कराता. ठीक है, स्टेम इलोंगेशन एंड ग्रोथ ऑफ स्टेम इलोंगेशन यानी कि लंबाई उसकी बढ़ा देना. दूसरा हॉर्मोन्स हम लोग देखते हैं, सेकेंड वन इज दैट इज द गिब्रेलिन, जिसका दूसरा नाम होता है GA3 एंड दिस इज ऑल्सो ग्रोथ प्रमोटर. और बच्चा इसका फंक्शन होता है ग्रोथ ऑफ स्टेम. दिस इज द स्पेसिफिक फंक्शन. यहाँ से क्वेश्चन हमेशा बनता है. ठीक है, एक क्वेश्चन फिक्स रहता है यहाँ से. थर्ड वन इज साइटोकाइनिन. AININ साइटोकाइन. साइटोकाइन इज ऑल्सो ग्रोथ प्रमोटर. दिस इज ऑल्सो ग्रोथ प्रमोटर एंड इट इनहेंस द
सेल डिवीजन, सेल डिवीजन. ऑल राइट, नेक्स्ट. अब ग्रोथ इनहिबिटर की बात कर लेते हैं. तो दीज आर, देयर आर टू एंजाइम विच आर ग्रोथ इनहिबिटर. वन इज द एथिलीन. दिस इज ग्रोथ इनहिबिटर, यानी ग्रोथ को सप्रेस करती है, होने नहीं देती है. ग्रोथ इनहिबिटर, ठीक है. और ये क्या करती है, विल्टिंग ऑफ लीफ एंड राइपनिंग ऑफ ऑफ. राइपनिंग ऑफ फ्रूट इज द मेन फंक्शन ऑफ विल्टिंग ऑफ लीफ. हिबिस्कस एसिड हो जाएगा. ठीक है, फिफ्थ वन इज योर हिबिस्कस एसिड. अच्छा, ये भी क्या होते हैं, ग्रोथ इनहिबिटर. एंड दिस कॉज द विल्टिंग ऑफ लीफ. ठीक है, फ्रूट्स को भी गिरा देता है व्हेन मैच्योर फ्रूट, मैच्योर लीव्स को ये विल्टिंग कराने में, गिरा देने में, प्लक्ड आउट कराने में मदद करता है. दीज आर योर प्लांट हॉर्मोन्स. और हियर इज द डिटेल्स ऑफ दिस प्लांट्स, इफ यू वॉन्ट यू कैन रीड, बट दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट टेबल जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में इससे एक क्वेश्चन फिक्स रहता है. ठीक है, सो दैट स्लाइड इज फॉर द योर इन्फॉर्मेशन एंड दैट स्लाइड इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू. तो प्लांट हार्मोन तो हो गए, लेट्स डिस्कस अबाउट द एनिमल्स हार्मोन्स. एनिमल्स हार्मोन्स में हम ऊपर से चले आएंगे. सबसे पहले हमारे पास क्या है, पिट्यूटरी ग्लैंड. पिट्यूटरी ग्लैंड सेक्रेट्स द ग्रोथ हार्मोन्स. ठीक है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए ग्रोथ हार्मोन्स. और इसका फंक्शन क्या हो जाएगा भाई, स्टिमुलेट्स द या रेगुलेट द ग्रोथ ऑफ ऑल ऑर्गेनिज्म. अगर इसका प्रोडक्शन ज्यादा हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, गिगेंटिज्म. और अगर प्रोडक्शन लेस होता है तो दैट कॉज द डॉर्फिज्म. द टू मच कॉज द ग्रोथ ऑर्गन लेस, टू मच ऑफ कॉज द एक्सेस ग्रोथ, एक्सेस ग्रोथ. ठीक है, एंड ऑफ द ऑर्गन्स टू लेस कॉज द डॉर्फिज्म. एक्सेस ग्रोथ दैट इज द गिगेंटिज्म. जी आई, दैट इज योर गिगेंटिज्म. नेक्स्ट ग्लैंड इज योर पीनियल ग्लैंड. ठीक है, नेक्स्ट ग्लैंड इज द पीनियल ग्लैंड दैट सेक्रेट द मेलाटोनिन एंड इट्स कंट्रोल द सर्काडियन साइकल्स, स्लीपनेस साइकल्स एंड वेकफुलनेस, रेगुलेट द मेंस्ट्रुअल साइकल. जितने भी हमारे बॉडी में साइकिल चलती है ना, बेसिकली यही रेगुलेट करता है. ठीक है, एंड इरेगुलेशन सर्काडियन साइकिल जिससे हमारे पास बहुत सारे डिजीज होने के चांसेस है, अल्जाइमर, पार्किंसंस, ईटीसी. नेक्स्ट दैट इज द हाइपोथैलेमस. हाइपोथैलेमस दैट इज द रिलीजिंग और इनहिबिटिंग हॉर्मोन्स, ये रोकता है. हाइपोथैलेमस बहुत सारे हॉर्मोन्स को रिलीज होने से रेगुलेट करता है, डिक्रीज करता है, इनहिबिट करता है. टू कीप अवर बॉडी स्टेबल स्टेट, इंटरनल बॉडी बैलेंस, पोस्चर्स और इन सब चीज़ों को बैलेंस करके रखने के लिए कॉज करता है. अगर इसकी डेफिशिएंसी होती है तो हमारी बॉडी इम्बैलेंस हो जाएगी. नेक्स्ट दैट इज द ऑर्गन थायराइड ग्लैंड. यहाँ पे होती है क्या, थायराइड ग्लैंड. थायराइड ग्लैंड सेक्रेट द थायरोक्सिन, और थायरोक्सिन की अगर कमी होती है तो हम सफर करते हैं गोइटर डिजीज से. और अगर थायरोक्सिन की कमी कैसे होती है, इफ आयोडीन इज इम्पॉर्टेंट फॉर द फॉर्मेशन ऑफ थायरोक्सिन. आयोडीन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए डॉक्टर हमेशा प्रेस्क्राइब करता है आयोडीन युक्त नमक खाइए. ठीक है, अपने आप को गोइटर से बचाइए. तो थायरोक्सिन रेगुलेट द मेटाबॉलिज्म, प्रोवाइड द बेस्ट बैलेंस ऑफ द ग्रोथ. देखो इसके दो फंक्शन होते हैं, वन मेटाबॉलिज्म ऑफ द फैट, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, इन सब चीजों का क्या करता है, मेटाबॉलिज्म कराता है. दूसरा चीज, ये बॉडी के बैलेंसिंग, ग्रोथ बैलेंस को रेगुलेट करता है. और इसका अगर आयोडीन डेफिशिएंसी कॉज द गोइटर एंड स्वेलिंग, एंड हाइपोथायरॉइडिज्म कॉज द ओवर एक्टिव थायराइड.
ओवर एक्टिव हाइपोथायरायडिज्म हो जाएगा, जब आपका थायराइड बहुत ज्यादा थायरोक्सिन बहुत ज्यादा बनने लगेगा तब, ठीक है। हाइपोसिक्रेशन, हाइपो मतलब कम सिक्रेशन इन थायरोक्सिन इन चिल्ड्रेन कॉज द क्रिटिनिज्म, ये भी कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है बोर्ड में। वॉट आर द नेक्स्ट, दैट इज द पैराथायराइड, उसके जस्ट बगल में होता है क्या पैराथायराइड, बटरफ्लाई के थायराइड इज द बटरफ्लाई, इसको हम लोग बटरफ्लाई ग्लैंड भी कहते हैं, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज द बटरफ्लाई ग्लैंड, ठीक है, सबसे बड़ी भी होती है। पैराथायराइड्स दैट इज द पैराथायरोक्सिन हॉर्मोन्स कंट्रोल द लेवल ऑफ कैल्शियम एंड फॉस्फोरस इन आवर बॉडी, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस के लेवल को ये रेगुलेट करता है एंड रिड्यूस द किडनी फंक्शन, ऑस्टियोपोरोसिस किडनी स्टोन्स को ये रेगुलेट करके रखता है, कम करता है। नेक्स्ट आ जाओ थाइमस ग्लैंड विच सीक्रेट द थाइमोसिन, और थाइमोसिन इज द यूज फॉर द मैच्योरेशन ऑफ स्पेशलाइज्ड टिश्यू टी सेल्स, एंड अगर इसकी डेफिशिएंसी इसका एक्सेस होता है तो दैट कॉज द इन्फ्लामेशन इन द बॉडी, और डेफिशिएंसी होती है तब भी हमें क्या होता है इन्फ्लामेशन होती है बॉडी में, यानी कि हमारे फॉरेन पार्टिकल्स हमारे बॉडी में एंट्री कर जा रहे हैं और हमारा टी सेल एक्टिव ही नहीं है जो उसको किल करे। नेक्स्ट इज योर पैनक्रियाज, पैनक्रियाज सीक्रेट द हार्मोन दैट इज इंसुलिन, इंसुलिन के साथ साथ एक और हार्मोन सीक्रेट करता है दैट इज ग्लूकागॉन, दोनों ही हार्मोन ये सीक्रेट करता है। द कन्वर्जन ऑफ एक्स्ट्रा ग्लूकोज इनटू ग्लाइकोजन, दिस इज द फंक्शन ऑफ द ग्लूकोज, और इसी का ग्लाइकोजन जो वर्क करता है दैट इज वाइस वर्सा कह सकते हो, जस्ट अपोजिट, ठीक है। ये ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स को ब्रेक करके सॉरी स्टार्च को ब्रेक करके और ये ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है, ब्लड में शुगर लेवल बढ़ाता है ग्लूकागॉन और इंसुलिन शुगर लेवल को कम करता है, और अगर ये लाइक डेफिशिएंसी इसकी होती है इंसुलिन की दैट कॉज द पैनक्रियाटिक डायबिटीज। नेक्स्ट एड्रेनल ग्लैंड जो किडनी के जस्ट ऊपर पाया जाता है, इस सीक्रेट द एड्रेलिन हॉर्मोन्स, ठीक है, एड्रेलिन हॉर्मोन्स एंड डू और डाई हॉर्मोन्स भी इसको कहते हैं, इट रेगुलेट्स द मेटाबॉलिज्म, इम्यून सिस्टम, ब्लड प्रेशर रिस्पॉन्सेस टू स्ट्रेस, और मतलब फाइट और फ्लाइट हॉर्मोन्स भी इसको हम लोग कहते हैं, कि आपको अगर ऊपर से ऐसे देख रहे हो तो बहुत डर सा लगता है, ओके, ऑल दीज आर रेगुलेटेड विद द एड्रेलिन हॉर्मोन्स। एड्रेनल डेफिशिएंसी कॉज द एडिशन डिजीज। नेक्स्ट आ जाओ टेस्टिस, दिस इज ओनली फाउंड इन द मेल, ओके, एंड इट्स रिलीज द टेस्टोस्टेरोन प्रेजेंट इन द मेल स्पर्म फॉर्मेशन एंड मैच्यूरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, एंड मेल हाइपोगोनाडिज्म, अगर इसकी डेफिशिएंसी होती है तो क्या हो जाएगा हाइपोगोनाडिज्म, यानी कि स्पर्म के नंबर्स काउंट ऑफ द स्पर्म विल बी डिक्रीजेस एंड डिसफंक्शन ऑफ द मेल सेक्स ऑर्गन, ओवरी दिस इज फाउंड इन द फीमेल ओनली, ठीक है, एंड इट्स सेक्रेट द एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन्स एंड प्रेजेंट इन द फीमेल्स ओवम फॉर्मेशन प्रोजेक्शन ऑफ सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स इन द फीमेल्स, ओवम का फॉर्मेशन करती है सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को रेगुलेट करता है। तो हाई एस्ट्रोजन कॉजेज द ब्रेस्ट कैंसर, ओवेरियन कैंसर, एंडोमेट्रियोसिस पेन ईटीसी, एंड लोअर एस्ट्रोजन कॉजेज द डिले प्यूबर्टी प्रिवेंट द सेक्सुअल डेवलपमेंट ऑफ द फीमेल्स, अगर कम होता है तो इट्स कॉजेज द डिले इन प्यूबर्टी इन द फीमेल्स, दिस इज द हॉर्मोन्स। अब हॉर्मोन्स को रेगुलेट किया जाता है, अगर एक्सेस हॉर्मोन का सेक्रेशन हो जाता है तो फिर उसका प्रोडक्शन को हमें क्या करना होता है ब्लॉक करना होता है बंद करना होता है, दैट इज कॉल्ड एज द फीडबैक मैकेनिज्म, और फीडबैक मैकेनिज्म पॉजिटिव भी होते हैं नेगेटिव भी होता है। तो फीडबैक इज अ रेगुलेटरी मैकेनिज्म इन विच प्रेजेंस ऑफ सर्टेन लेवल ऑफ सब्सटेंस प्रमोट्स इनहिबिट्स एंड इट्स फर्दर इन्फॉर्मेशन। हॉर्मोन्स रेगुलेट द मोस्टली डन बाय द फीडबैक इनहिबिशन। अच्छा हम लोग दो डिस्कस करते हैं, वन इज पॉजिटिव एंड सेकेंड वन इज नेगेटिव, और इसके एग्जाम्पल में नेगेटिव फीडबैक इनहिबिशन और दूसरा पॉजिटिव बैक नेगेटिव फीडबैक इनहिबिशन। इफ द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस इज हायर देन वो जाकर के उसको अमाउंट को जहां से वो सिक्रेट हो रहा है उसको ब्लॉक कर देगा। एग्जांपल में हम लोग देखते हैं इंसुलिन, प्रोडक्शन ऑफ इंसुलिन एंड ग्लूकागॉन, इंसुलिन एंड ग्लूकागॉन, अगर ब्लड में ग्लूकोज शुगर लेवल है ही नहीं तो जरूरत ही नहीं है इंसुलिन के प्रोडक्शन का, ठीक है, और ब्लड में अगर शुगर लेवल मेंटेन है तो ग्लूकागॉन के प्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर एक दूसरे को नहीं लाइक इनका जो प्रोडक्शन लेवल है
को फीडबैक मैकेनिज्म के थ्रू रेगुलेट किया जाता है। और नेगेटिव की अगर हम बात करें, फॉर एग्जाम्पल वी विल डिस्कस अबाउट द ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ठीक है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स इज द ऑक्सीटोसिन इज द हार्मोन्स जो कि ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी कॉन्ट्रैक्शन, मसल्स कॉन्ट्रैक्शन के लिए ये रेगुलेट होता है, और जितना ज्यादा ये बढ़ता जाएगा, जितना ज्यादा पेन होता जाएगा उतना ज्यादा ये रिलीज होता जाएगा। ओके, मैंने क्या पॉजिटिव नेगेटिव उल्टा कर दिया, इसको इसमें कर दिया, इसको तो दिस इज द ऑल अबाउट योर टॉपिक्स। लेट्स सॉल्व सम क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस चैप्टर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लेट्स सॉल्व सम इंपॉर्टेंट, लेट्स स्टार्ट विद द क्वेश्चंस। वी हैव ऑलरेडी रन विद द डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स विच आर नेसेसरी फॉर योर बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यूज। सो क्वेश्चन नंबर वन, वॉकिंग इन ए स्ट्रेट लाइन, एक स्ट्रेट लाइन में दैट इज द वर्क ऑफ बैलेंसिंग, बैलेंस करके हम स्ट्रेट लाइन में क्या करते हैं, चल सकते हैं। वॉकिंग इन ए स्ट्रेट लाइन एंड राइडिंग ए बाइसिकल्स आर एक्टिविटीज विच आर पॉसिबल ड्यू टू पार्ट ऑफ द ब्रेन, ब्रेन के पार्ट से पॉसिबल हो पाता है, एंड दैट एक्टिविटी वॉज रेगुलेटेड बाई द सेरिबेलम, किसके द्वारा रेगुलेटर किया जाता है, सेरिबेलम से, एंड सेरिबेलम इज द पार्ट ऑफ योर हिंड ब्रेन, हिंड ब्रेन का पार्ट होता है। चूज द करेक्ट लोकेशन एंड नेम ऑफ दिस पार्ट, दिस पार्ट वाज रेगुलेटेड बाय द सेरिबेलम, किससे रेगुलेट किया जाता है, सेरिबेलम, एंड विच लाइक चूज द करेक्ट लोकेशन, लोकेशन इज द हिंड ब्रेन, सो फोर ब्रेन नो, मिड ब्रेन नो, हिंड ब्रेन एंड सेरिबेलम, यस, हिंड ब्रेन एंड मेडुला इज ऑल्सो देयर, बस मेडुला रेगुलेट द involuntary actions like vomiting etc. Midbrain regulates the activity of some involuntary actions like ye muscles वगैरह का जो blinking of eyes and ear और sensory organs like eyes जो visualize होता है उसके बीच में relay sensation as well as the जो आप सुन पाते हैं उसके photoreceptor के बीच में relay sensation कराते हैं, that is the midbrain. और forebrain is the part, cerebrum is the part of your forebrain. Memorization, speaking, sight, visualization, ये सारे activity was regulated with the forebrain. So option number C is the correct one for this question. And the question carry 1 mark. If you mark the correct answer, then you will get the 1 mark surely. Okay, let's move to the next question. Electrical impulses travel in a neurons from. देखो impulses दो type के होते हैं, either electrical or chemicals. ठीक है, तो केमिकल्स इंपल्सेस जो होते हैं काफी स्लो मूव करते हैं एंड दे आर लाइक कन्वर्जन उनका होता रहता है। इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस जो फास्ट रिफ्लेक्स एक्शन में जो हम इंपल्सेस देखते हैं दैट इज द इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस, और ये मूव करते हैं एक अगर हम न्यूरॉन्स की बात करें तो न्यूरॉन्स में ये मूव करेंगे, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन्स, ठीक है, दिस वन इज द डेंड्राइट सेल्स, और इसको हम लोग कहेंगे क्या, सेल बॉडी, ये हमारा क्या होगा, डेंड्राइट्स, दिस इज द न्यूक्लियस यानी कि सेल बॉडी, इधर ये एक्सॉन सेल्स होते हैं, ठीक है, और यहाँ पे जो नर्व एंडिंग देखने को मिलती है हमें, क्या होती है, नर्व एंडिंग, यहाँ पे सिनेप्टिक नॉब्स होते हैं, दिस इज द सिनेप्टिक नॉब, ओके, लेट्स सी कि कैसे सिग्नल्स ट्रांसफर होते हैं। प्रीवियस स्लाइड्स में आई हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दीस थिंग्स कि जब कभी भी सिग्नल्स रिसेप्टर से यानी कि आपके सेंसरी रिसेप्टर से पास होता है सेंसरी न्यूरॉन के पास, तो ये डेंड्राइट्स के पास पहले जाता है, फिर यहाँ सेल बॉडी में जाएगा, फिर एक्सॉन्स के थ्रू होते हुए ये बाहर दूसरे डेंड्राइट्स में जाएगा, यानी कि द पाथवे होना चाहिए आपका डेंड्राइट देन सेल बॉडी देन एक्सॉन देन एक्सॉनल एंड, एक्सॉनल एंड, व्हाट विल बी द करेक्ट ऑप्शन, डेंड्राइट, डेंड्राइट से एक्सॉन नहीं, यहाँ पे सेल बॉडी होना चाहिए, सेल बॉडी यहाँ पे सबसे लास्ट में दिया है, देन दिस ऑप्शन इज द इनकरेक्ट वन, सेल बॉडी सबसे पहले सेल बॉडी में जाएगा नहीं, सबसे पहले डेंड्राइट्स में जाएगा,
डेंड्राइट्स, ठीक है, देन सेल बॉडी, देन एक्सॉन, देन एक्सॉनल एंड. ऑप्शन नंबर सी इज द करेक्ट वन फॉर दिस क्वेश्चन. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन. ओके, ऑब्जर्व द थ्री फिगर. वेर इज, अच्छा ओके, वन टू एंड थ्री. ऑब्जर्व द थ्री फिगर्स गिवेन बिलो. विच ऑफ द फॉलोइंग डिपाइड्स द ट्रॉपिक मोमेंट अप्रोप्रिएटली. देखो मोमेंट जो होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं. वन इज द ट्रॉपिक मोमेंट, अनदर वन इज द नास्टिक मोमेंट. हियर वी आर डिस्कसिंग अबाउट द ट्रॉपिक मोमेंट. ट्रॉपिक मोमेंट जैसे फोटोट्रॉपिज्म, जियोट्रॉपिज्म, हाइड्रोट्रॉपिज्म, केमोट्रॉपिज्म, सिग्मोट्रॉपिज्म, दीज आर द ट्रॉपिक मोमेंट्स. तो विच ऑफ द फॉलोइंग डिस्पाइट्स द लाइक करेक्टली. ओके, दिस इज द पॉट. यहाँ रूट नीचे की तरफ आ रही, दैट इज द करेक्ट वन. जियोट्रॉपिज्म पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म. स्टेम भी नीचे को आ रही है. नो, रूट इज ऊपर, स्टेम तो करेक्ट हो जाएगा, रूट कैसे ऊपर जाएगा? पॉसिबल नहीं, बहुत एक्सेप्शन केस में पॉसिबल होता है जिसमें हम लोग रूट नीचे. ऑप्शन नंबर सी इज द करेक्ट वन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट वन फॉर दिस क्वेश्चन. ओके, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. द सेरिबेलम इज द ब्रेन कंट्रोल वॉलंटरी एक्शंस ऑफ द बॉडी. विच ऑफ दीज एक्शंस कंट्रोल बाय द सेरिबेलम. सेरिबेलम बैलेंसिंग कराता है हमारे बॉडी का. तो भाई बैलेंसिंग से रिलेटेड कौन सा ऑप्शन है? लेट्स सी. बीटिंग ऑफ द हार्ट बीट, नो. डाइजेशन ऑफ द फूड, नो. वाटरिंग ऑफ द माउथ बाय सीइंग द स्वीट्स, नो. जंपिंग फ्रॉम द हाइट, यस, दिस इज द करेक्ट ऑप्शन. क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, एसेशन रीजन का क्वेश्चन है. द रूल फॉर दिस एसेशन रीजन इज द सेम. If option number A would be correct, if assertion and reason both are correct and reason is the correct explanation for assertion, ठीक है. Option number B would be correct if both assertion and reason are correct, but reason is not correct explanation for assertion. See, if assertion is true but reason is false, ठीक है. डी, इफ assertion इज फॉल्स एंड रीजन इज ट्रू. ओके, दिस इज द रूल. लेट्स सी द क्वेश्चन. फेलियर्स ऑफ सेक्रेशन ऑफ ग्रोथ हॉर्मोन्स फ्रॉम एन अर्ली एज कॉज ड्वार्फिज्म, दैट इज द करेक्ट वन. दिस assertion इज द करेक्ट. लेट्स मूव टू द रीजन. ग्रोथ हॉर्मोन्स स्टिमुलेट्स द बॉडी ग्रोथ एंड इलोंगेशन ऑफ लॉन्ग बोन्स, यस. Both assertion and reason are the correct, and reason is the correct explanation for the assertion. For this question, option number A is the correct one. Okay. Next question: name the plant hormone responsible. This question carries 2 mark. Name the plant hormones responsible for the ending of the shoot of a plant when it is exposed to unidirectional light. Okay. Name the plant hormone which are responsible for the ending, यानी tip of the plant में पाया जाता है, of the shoot के, ठीक है. When the plant is exposed to unidirectional light, अगर हम लोग फोटोट्रॉपिज्म कराते हैं तो उसके टिप पे कौन सा हार्मोन पाया जाता है, एंड हाउ डज इट प्रमोट फोटोट्रॉपिज्म, और ये फोटोट्रॉपिज्म को कैसे प्रमोट करता है. तो बेटा द नेम ऑफ दैट हार्मोन इज बेसिकली ऑक्सिन. आंसर इसका क्या हो जाएगा? हार्मोन्स का नेम लिखोगे, दैट इज ऑक्सिन. यू विल गेट 1 mark, ठीक है. नेक्स्ट, एक्सपोज टू यूनिडायरेक्शनल, हाउ डज इट प्रमोट द फोटोट्रॉपिज्म. फोटोट्रॉपिज्म को कैसे प्रमोट करता है, ये पाया जाता है दिस हॉर्मोन्स. इफ द लाइक दिस इज द सूट, है ना, सूट के टिप पे ये पाया जाता है. यहाँ पे क्या है आपका? ऑक्सिन है. अगर लाइट हमारी इधर से आ रही है,
ये इसका जो लाइक एक्सपोजर होगा वो थ्रू आउट द स्टेम इक्वल होगा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑक्सीजन का इक्वल होगा. लेकिन अगर ये हॉर्मोन्स यहाँ पे टिप पे है, लाइट इधर से आ रही है, लाइट अगर इधर से आ रही है, दिस इज द लाइट, देन व्हाट विल हैपन कि इसका जो मोमेंट है हॉर्मोन्स का ये थोड़ा सा बेंट हो जाएगा और हॉर्मोन्स यहाँ पे शेडेड मिलेंगे, दिस इज द ऑक्सीजन. ठीक है, तो ट्रॉपिक मोमेंट के जस्ट लाइक लाइट के फोटोट्रोपिज्म के जस्ट अपोजिट साइड पे ये ऑक्सीजन का डिपोजिशन हमें देखने को मिलता है. तो अगर आप इस चीज को एक्सप्लेन करते हो वी विल गेट आल्सो वन मार्क. ठीक है, फॉर दिस यू विल गेट वन मार्क्स. लाइक इसको आपको रिटन फॉर्म में भी एक्सप्लेन करना होगा कि हाउ डज इट प्रमोट द फोटोट्रोपिज्म. तो इट प्रमोट द फोटोट्रोपिज्म बाय द ट्रॉपिक मोमेंट्स, लाइक व्हेनेवर वी एक्सपोज द लाइट फ्रॉम वन डायरेक्शन द अपोजिट शैडो रीजन पे द ऑक्सीजन आर फाउंड ऑन शैडो पार्ट ऑफ द स्टेम, शैडो पार्ट ऑफ द स्टेम. तो दिस इज द टू मार्क क्वेश्चन एंड आफ्टर एक्सप्लेनिंग ऑल दीज थिंग्स यू विल गेट टू मार्क्स. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस इज ऑल्सो टू मार्क, ऑल्सो कैरी द टू मार्क. हेमा बॉट सम अनराइप टोमेटोज, उसने कुछ कच्चे टमाटर खरीद लिए एंड लेफ्ट हाफ ऑफ देन इन ए ब्राउन पेपर बैग. उसमें से आधा उसने क्या किया, ब्राउन पेपर बैग में पैक करके रख दिया एंड अदर हाफ इन ए ओपन ट्रे, और आधा किसमें रखा, ओपन ट्रे में रखा. ठीक है, आफ्टर टू डेज सी नोटिस दैट टोमेटोज इन द पेपर बैग हैड राइपेंड बट वन इन द ओपन ट्रे हैड नॉट. उसने क्या नोटिस किया कि जब जो टोमेटो उसने पेपर बैग में रखा था दैट इज राइपेन बट द टोमेटो विच आर इन द ओपन ट्रे प्लेट्स दैट आर नॉट राइपेन. व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट, सो विच हॉर्मोन इज फैसिलिटेट द राइपनिंग ऑफ द टोमेटोज, द नेम ऑफ द हॉर्मोन इज, नेम ऑफ द हॉर्मोन इज एथिलीन. क्या नाम है हॉर्मोन का, विच प्रमोट द राइपनिंग ऑफ द फ्रूट, दैट इज द एथिलीन. Ethylene, why did the tomatoes of the paper bag ripen faster? Because ethylene is the gaseous hormone. Ethylene is the gaseous hormone, bacha. और if अगर हम इसको open tray में रख देंगे तो यह hormone diffuse out हो जाएगा. If we put tomato with ethylene in open tray, then it will diffused out. अगर diffused out हो जाएगा तो ये rapening नहीं होगा. तो हम क्या करते हैं, for preventing diffusion of gaseous hormone, for preventing diffusion, we pack the tomato in paper bag. ठीक है, एथिलीन इज अ गैसेस हार्मोन और इसलिए इसको हम लोग डिफ्यूज आउट ना हो पाए इसलिए पेपर बैग में पैक करके रख देते हैं. और इतना आपने लिख दिया, यू विल ऑल्सो गेट द वन मार्क. तो दिस क्वेश्चन कैरी टू मार्क्स, वन इज फॉर एथिलीन, वन इज फॉर दिस एक्सप्लेनेशन. Let's move to the next question. Write the name and function of each of any three growth hormone in the plant or in the absence of muscle cells, how do plant cells show movement? Achha, this question, ye toh 5 marks ka question hai. Theek hai? Question carry 5 marks. Write the name and one function of each of any three growth hormones. Teen growth hormones ke naam likhne hai aur uske function likhne hai. Teen growth hormones ke aap agar mujhe naam bataoge, तो व्हाट आर दीज थ्री हॉर्मोन्स, फर्स्ट ऑक्सीन. ठीक है, लिख देते हैं भाई नेम ऑफ दीज थ्री हॉर्मोन. पहला ऑक्सीन, दूसरा फिब्रिलिन, थर्ड वन इज साइटोकाइनिन. ऑक्सीन क्या करता है भाई, सेल इलोंगेशन फिब्रिलिन
स्टेम इलोंगेशन, स्टेम ग्रोथ एंड साइटोकाइनिन सेल डिवीजन, ये तीनों ही ग्रोथ प्रमोटर होते हैं। ओफो, व्हाट इज दिस भाई, ग्रोथ प्रमोटर, दीज आर द ग्रोथ प्रमोटर्स। तो तीनों का आप अगर नाम लिखते हो यू विल गेट 3 मार्क। कैसे, देखो फंक्शन भी पूछा है ना, तो ऐसे नंबर मिलेगा 1/2, 1/2, 1/2, 1/2, 1/2 एंड 1/2, यू विल गेट 3 मार्क। इन द एब्सेंस ऑफ मसल सेल्स हाउ डू प्लांट सेल्स सोर्स मूवमेंट, मसल सेल तो है नहीं तो प्लांट कैसे मूवमेंट शो करते हैं भाई, प्लांट सोर्स मूवमेंट बाय द या फ्रॉम द एक्सटर्नल स्टिमुलाई। तो प्लांट शोज मोमेंट बाय एक्सटर्नल स्टिमुलाई, ठीक है। इसको थोड़ा और इलाबोरेट करोगे, मोमेंट्स जो होते हैं, द टाइप्स ऑफ प्लांट, टाइप्स ऑफ प्लांट मोमेंट्स, द टाइप्स ऑफ मोमेंट इन प्लांट्स, टाइप्स ऑफ मोमेंट इन प्लांट्स, देयर आर 2 टाइप्स। वन इज द टर्जर मोमेंट, सेकेंड वन इज द ग्रोथ मोमेंट। ओके बच्चा, द टर्जर मोमेंट इज विथ रिस्पेक्ट टू वॉटर, विथ रिस्पेक्ट टू वॉटर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसको हम लोग डिस्कस करते हैं, ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा, ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ द स्टोमेटा, ग्रोथ मोमेंट इज कंसीडर एज व्हाट इज दिस भाई, ग्रोथ हार्मोन, सॉरी ग्रोथ मोमेंट नॉट हार्मोन, ग्रोथ मोमेंट इज आर 2 टाइप्स ऑल्सो, वन इज द नेस्टिक मोमेंट, अनदर वन इज ट्रॉपिक मोमेंट्स, यानी कि वी कैन से डायरेक्शनल मोमेंट and non-directional. Non-directional are nastic moment, जिसका कोई direction fix नहीं होता है, and directional moments are tropic moment. ठीक है, tropic moment में phototropism हो गया, geotropism हो गया, thigmotropism हो गया, hydro हो गया and केमो हो गया। इतना एक्सप्लेन करने पे आपको मिलेगा 2 मार्क, बट इट एंड दिस क्वेश्चन कैरी 5 मार्क्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रेस द सीक्वेंस ऑफ इवेंट विच ऑकर व्हेन ए ब्राइट लाइट इज फोकस्ड ऑन योर आई, जब आपको ब्राइट लाइट आपके आंखों पे फोकस किया जाएगा तो आपकी आंखें तुरंत ऐसे बंद हो जाएंगी, क्यों, बिकॉज ऑफ द रिफ्लेक्स एक्शन, बिकॉज ऑफ द रिफ्लेक्स एक्शन, दिस इज द रिफ्लेक्स एक्शन, एंड ट्रेस द सीक्वेंस इवेंट, कौन कौन से इवेंट इसमें आएंगे, तो भाई सबसे पहले जो हमारा आई साइट है, ये सुंदर से जो आई साइट्स हैं, ठीक है, दिस वन इज योर आई, आई इज द सेंसरी ऑर्गन, आई इज द सेंसरी ऑर्गन, इट कैरी द सेंसरी रिसेप्टर, सेंसरी रिसेप्टर सिग्नल भेजेगा किसको, सेंसरी न्यूरॉन को, सेंसरी न्यूरॉन से सिग्नल जाएगा बेटा कहाँ पे, स्पाइनल कॉर्ड में, स्प
स्पाइनल कॉर्ड में यहाँ पे है रिले न्यूरॉन. आफ्टर रिले न्यूरॉन्स द सिग्नल्स रिसीव्ड बाय द मोटर न्यूरॉन, और मोटर न्यूरॉन्स इफेक्टर को दे देगा सिग्नल्स, यानी कि आई सेल्स को. आई सेल्स, आई मसल्स कह सकते हो यहाँ पे. और यहाँ पे आप अपनी आंखें बंद कर लोगे बहुत तेजी से. ओके, तो दिस इज द सिक्वेंशियल इवेंट विच आर ऑकर इन द ऑकर विद द लाइक रिफ्लेक्स एक्शन. दिस प्रोसेस रिफ्लेक्स एक्शन, और इस पाथवे को कहेंगे रिफ्लेक्स आर्क. द पाथवे इज कॉल्ड एज द रिफ्लेक्स आर्क. 20 क्वेश्चन सीरीज ये चल रही है हमारी. हाउ टू कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन इन प्लांट्स डिफर फ्रॉम द एनिमल्स, गिव एनी फोर टू गिव एनी फोर टू पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस. अच्छा, दोनों में के बीच में डिफरेंस बताना, और कितने बताने हैं, चार बताने हैं. एंड फॉर दिस क्वेश्चन कैरी द टू मार्क. ठीक है, तो व्हाट आर द डिफरेंट डिफरेंस, लेट्स डिस्कस अबाउट द कंट्रोल इन प्लांट एंड कंट्रोल इन एनिमल्स. क्या क्या डिफरेंस होता है? फर्स्ट डिफरेंस, द प्लांट हार्मोन डिफ्यूज आउट ऑन द प्लेस ऑफ एक्शन, यू कैन से द प्लेस ऑफ एक्शन. ठीक है, बट व्हाट अबाउट द एनिमल हार्मोन्स? एनिमल्स हार्मोन्स वहां डिफ्यूज नहीं होते हैं. एनिमल हार्मोन्स को ट्रांसमिट करने के लिए वी हैव सर्कुलेटरी सिस्टम, यानी ब्लड वेसल्स के थ्रू ये ट्रांसमिट होते हैं. तो एनिमल हार्मोन्स कैरीज इन ब्लड वेसल्स. एनिमल हार्मोन्स कैरीज इन ब्लड. ठीक है, एक पॉइंट डिफरेंस हो गया, यू विल गेट हाफ मार्क्स. दूसरा पॉइंट डिफरेंस देखते हैं. इट डज नॉट सीक्रेटेड by specialized gland. But what about animal hormones? It is secreted by specialized. ठीक है, next point ये लिख दिया, you will again get the हाफ मार्क्स. नेक्स्ट पॉइंट्स क्या लिखेंगे? मोमेंट इन प्लांट्स ऑकर थ्रू द ऑकर्स ए चेंज इन स्टर्जर मोमेंट की बात करते हैं. चेंज इन वाटर Change in water, water content, you can say water content. यहाँ पे जो moment होता है, moment in animals occurs through the change in proteinaceous muscles. Okay, let's move to the next. Plants
completely depends, yeah, you can say plant depends on hormone for control and coordination. Okay, next what we have observed, animals depends on nerve impulse and hormone both for control and coordination. Okay, bacha, if you write the four differences points, you will get the 2 marks. Let's move to the next question. Which plant hormone is present in greater concentration in the area of rapid cell division? The name of that hormone is cytokinin. Cytokinin. ठीक है? Give one examples of plant growth promoters and plant growth inhibitors. Plant growth promoters में एक तो cytokinin का भी example दे सकते हो. Growth प्रमोटर्स में एग्जाम्पल हम लोग लिख देते हैं क्या, ऑक्सिन. क्वेश्चन कह रही 3 मार्क्स बेसिकली. और प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर में आप लिख सकते हो एबिस्किस एसिड, एबीए. ठीक है, तो इसके लिए आपको मिलेगा 1 मार्क, इसके लिए आपको मिलेगा 1 मार्क, इसके लिए आपको मिलेगा 1 मार्क. तो क्वेश्चन कह रही 3 मार्क्स. लिस्ट इन टेबुलर फॉर्म 3 डिस्टिंक्ट फीचर्स बिटवीन सेरिब्रम एंड सेरिबलम. कितना डिफरेंस बताना है आपको, 3, एंड द क्वेश्चन कैरी 3 मार्क. ओके, क्या किसके किसके बीच में डिफरेंस बताना है? वन इज द सेरिब्रम विच इज द पार्ट ऑफ योर फोर ब्रेन एंड अनदर वन इज द सेरिबलम विच इज द पार्ट ऑफ योर हाइंड ब्रेन. ओके, सो लेट्स डिस्कस अबाउट दीज 2 पॉइंट्स. वन इज द सेरिब्रम और दूसरा हो जाएगा क्या, सेरिबलम. ओके, फर्स्ट डिफरेंस, इट इज द पार्ट ऑफ फोर ब्रेन. दूसरा यहां पे लिखोगे इट इज द पार्ट ऑफ, इट इज द पार्ट ऑफ हाइंड ब्रेन. नेक्स्ट डिफरेंस, इट इज कंजिस्ट ऑफ 2 सेरिब्रल हेमिस्फीयर. एंड इट हैज 3 पार्ट. ठीक है, कौन कौन से होते हैं, 2 सेरिबलम हेमिस्फीयर एंड और क्या होता है, ए मिडिल वर्मिस. वन मार्क 2 मार्क हो गए. 1 मार्क के लिए 1 पॉइंट और आपको मेंशन करना होगा. फंक्शन की अगर बात करें तो इट लाइक इट इज रेगुलेट द इंटेलिजेंसी मेमोरी एंड वॉलंटरी मोमेंट्स. ठीक है, व्हाट अबाउट दिस वन, इट मेंटेन्स बैलेंसिंग लाइक इक्विलिब्रियम एंड कोऑर्डिनेशन विथ मसल्स. इक्विलिब्रियम करना है तो भाई
मसल्स के साथ कोऑर्डिनेशन तो बनाना ही पड़ेगा। These are the difference between the cerebrum and cerebellum. Okay, next question. Name the parts A to E. A, B, C, D, E. Okay. So, bhai, A jo hai, ye to aapki skin hai. This is the skin. A is the skin. Skin hai, to ye kya ho jayega? It is the sensory organ. Theek hai? A would be your सेंसरी ऑर्गन। बी की बात करते हैं, व्हाट इज बी? बी इज अ सेंसरी न्यूरॉन जो सिग्नल्स को लेके जा रहा है ना, उफ, व्हिच रिसीव द सिग्नल्स एंड पास टू द स्पाइनल कॉर्ड, दैट इज द सेंसरी न्यूरॉन। बी इज द सेंसरी, ठीक है। व्हाट अबाउट जाने के बाद ये सी, सी इज द स्पाइनल कॉर्ड, ये पूरा बॉक्स, ये जो है पूरा स्पाइनल कॉर्ड। इसके बाद ये बीच में देखो, ये बच्चे हमेशा कंफ्यूज जाते हैं कि स्पाइनल कॉर्ड एंड रिले न्यूरॉन, स्पाइनल कॉर्ड के अंदर रिले न्यूरॉन्स होते हैं, तो दिस इज योर रिले न्यूरॉन्स। ओके, सो व्हाट इज डी? डी इज द रिले न्यूरॉन। ओके, नेक्स्ट है आपका डी के बाद ई। ई क्या आपके मोटर न्यूरॉन्स, फिर आप लिखोगे दिस सीक्वेंस, दिस पाथवे इज कॉल्ड एज अ रिफ्लेक्स आर्क। क्वेश्चन कैरी 3 मार्क, तो कैसे मार्किंग होगा? 1/2, 1/2, 1/2, 1/2, 1/2 एंड 1/2, ठीक है। इस तरीके से मार्किंग होती है, मार्किंग स्कीम सीबीएसई का। ए चीता ऑन सीइंग ए प्रे मूव्स टुवर्ड्स इट एट ए वेरी हाई स्पीड, ओके, व्हाट कॉज द मूवमेंट ऑफ हिज मसल्स, हाउ डज द केमिस्ट्री ऑफ सेलुलर कंपोनेंट्स ऑफ मसल्स सीन्स ड्यूरिंग द इवेंट। अच्छा, चीता बहुत तेज से स्पीड से बढ़ रहा है, तो मोस्ट ऑफ द सम टाइम यू विल कंफ्यूज विद द सेलुलर रेस्पिरेशन एज वेल, बट दिस इज नॉट द क्वेश्चन फ्रॉम द रेस्पिरेशन, दिस इज क्वेश्चन फ्रॉम द कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। तो भाई क्या देखने को मिलेगा, इफ द चीता कैसे दौड़ रहा है, तो जो प्रे है, प्रे जनरेट से नर्व इम्पल्स एक देख रहा है, तो चीता के अंदर क्या है, नर्व इम्पल्स जनरेट कर रहा है, एज ए स्टिमुलाई की तरह, प्रे एज ए स्टिमुलाई की तरह फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, एंड रीचेज द, और ये जा रहा है किसके पास, ब्रेन के पास, ब्रेन के पास से फिर दोबारा सिग्नल आ रहा है मसल्स के पास, और मसल्स अपना एक्शन परफॉर्म कर रही हैं, ठीक है। क्यों एक्शन परफॉर्म कर रही है, बिकॉज दे जनरेट द न्यूरो, वहाँ पे ज्वाइनिंग हो रही है न्यूरो मस्कुलर जंक्शन के पास, और न्यूरो मस्कुलर जंक्शन के पास सिग्रेशन हो रहा है न्यूरो ट्रांसमीटर का, और न्यूरो ट्रांसमीटर से हमें सिग्नल्स मिल रहा है कि हमें दौड़ के उस प्रे को, मतलब चीता को सिग्नल मिल रहा है कि दौड़ के उस प्रे को हमें पकड़ लेना है, कैच कर लेना है उसको। सो व्हाट वी हैव सीन, दिस क्वेश्चन कैरी 2 मार्क ना, बेसिकली 2 मार्क का ये क्वेश्चन है। इसके लिए आप क्या क्या चीजें लिखोगे, पहले तो स्टिमुलाई, ठीक है, स्टिमुलाई वाज जनरेटेड विद द प्रे, द साइट ऑफ प्रे जनरेट ए, साइट ऑफ प्रे जनरेट नर्व इम्पल्स, ठीक है, दैट इज द स्टिमुलाई। अब स्टिमुलाई जब जनरेट हो गई, ये जाएगी कहाँ भाई, स्पाइनल कॉर्ड में, स्पाइनल कॉर्ड से रिवर्स बैक आएगी मोटोर न्यूरॉन्स के थ्रू, मोटोर न्यूरॉन्स, मोटोर न्यूरॉन्स इज कनेक्टेड विद द मसल्स लाइक इफेक्टर, और यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा न्यूरो मस्कुलर जंक्शन। If this is the muscles, और ये इस तरीके से ऐसे आके धंसे हैं, यहाँ पे सिनेप्टिकल वेसिकल्स होते हैं, सिनेप्टिकल वेसिकल्स विल ब्रेक डाउन एंड रिलीज
न्यूरोट्रांसमीटर क्या रिलीज करेंगे, न्यूरो ट्रांसमीटर को रिलीज करेंगे, ठीक है, न्यूरोट्रांसमीटर तो थ्रू द कैल्शियम, एंड इसको मैं थोड़ा और इलोबरेट करके लिख देती हूँ आपके लिए, रिलीज ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर, तो रिलीज न्यूरोट्रांसमीटर में क्या रिलीज होगा, कैल्शियम, यू कैन से रिलीज ऑफ कैल्शियम ब्रिंग्स अबाउट शॉर्टनिंग ऑफ मसल्स टू स्लाइडिंग ऑफ मायोसिन ओवर एक्टिन, एक्टिन एक्टिन एंड मायोसिन मोमेंट्स मसल्स होती हैं, एंड शॉर्टनिंग एंड रिलैक्सिंग ऑफ द रिलैक्सिंग मसल को शॉर्टनिंग कर देती है तो बहुत तेजी से ये भाग जाते हैं बिकॉज ऑफ दिस, ओके, तो इतना एक्सप्लेन कर दोगे यू विल गेट द 2 मार्क. व्हाट इज जियोट्रोपिज्म, ट्रॉपिक मोमेंट और डायरेक्शनल मोमेंट, मोमेंट थ्रू द ग्रेविटी, दिस इज कॉल्ड एज द ट्रॉपिक मोमेंट्स, ठीक है. अब देखो ये 2 टाइप्स के होते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, 2 टाइप्स के होते हैं. तो पॉजिटिव में हम लोग किसका डिस्कशन करते हैं भाई, रूट का, एंड नेगेटिव में हम लोग किसका डिस्कशन करते हैं, रूट का. क्लियर. डिस्क्राइब द एक्सपेरिमेंट टू डेमोन्स्ट्रेट द पॉजिटिव एंड नेगेटिव जियोट्रोपिज्म. तो आप एक गमला ले लोगे, उसके रूट एंड सूट को डिस्क्राइब करोगे प्रॉपरली एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके, ठीक है. तो दिस इज द एग्जांपल ऑफ योर जियोट्रोपिज्म, एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके कर दोगे. तो 3 मार्क का ये क्वेश्चन है, द क्वेश्चन कह रही 3 मार्क, 2 मार्क फॉर द एक्सपेरिमेंट एंड एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस, 1 मार्क द इसका डेफिनेशन लिखने के लिए 1 मार्क, एक्सपेरिमेंट एंड इस एक्सप्लेनेशन के लिए 2 मार्क, यू विल गेट द 3 मार्क. Mention the role of auxin and abscisic acid. How do plants respond to external stimuli? External stimuli के लिए plant कैसे response करते हैं? तो पहले तो हम लोग mention the role of auxin and abscisic acid देख लेते हैं, ठीक है. Auxin की अगर हम बात करें, सबसे पहले क्या है, this is the auxin. क्या क्या कराता है भाई, first of all cell growth promoter है, ये promotes the cell growth. दूसरा एपिकल डोरमेंसी, ठीक है, एपिकल डोरमेंसी प्रिवेंट्स प्रीमैच्योर लीफ एंड फ्रूट फॉल, तीन पॉइंट्स हो गए. एंड ऑल्सो डिफ्रेंशिएट द ट्रॉपिक मोमेंट फोटोट्रॉपिक के लिए, सीड द ट्रॉपिक मोमेंट, क्वेश्चन कह रही 5 मार्क्स है ना. ऑक्सीजन के बाद हम लोग और दूसरा क्या डिस्कस करेंगे, अब इसकी सेसिल, इसका दूसरा शॉर्टकट में लिखते हैं ABA, एबिस्किस एसिड. पहला पॉइंट, इट मॉडरेट द
ग्रोथ प्रमोटर बाय ऑक्सिन एंड गिबरेलिन. ऑक्सिन गिबरेलिन जितना ग्रोथ कराते हैं ना इसको वो मॉडरेट करते हैं, सप्रेस करने की कोशिश करता है. ठीक है. प्रिपेयर्स द प्लांट प्लांट फॉर स्ट्रेस टॉलरेंस. स्ट्रेस प्लांट के लिए क्या हो सकता है, हाई सॉल्ट कंसेंट्रेशन, हाई पीएच कंसेंट्रेशन, लाइक सूखा पड़ गया, बारिश आ गई, दिस आर द स्ट्रेस फॉर द प्लांट. तो प्रिपेयर द प्लांट फॉर स्ट्रेस टॉलरेंस. जो भी सब स्ट्रेस आए बेटा तुम प्लांट को कहते हो बेटा तुम इसको टॉलरेट कर सकते हो. ठीक है. दिस इज द फंक्शन ऑफ एबीए. इंड्यूस डॉर्मेंसी ऑफ बड. इंड्यूस द डॉर्मेंसी ऑफ बड एंड सीड एज वेल. दीज आर द फंक्शन. ओके. हाउ डू प्लांट्स रिस्पॉन्स टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई. तो एक्सटर्नल स्टिमुलाई के लिए प्लांट ऐसे ही रिएक्ट करेगा कि किस टाइप के स्टिमुलाई है. तो आइदर द प्लांट्स लाइक चार्जर मूवमेंट करेगा और प्लांट शोज द नास्टिक सॉरी ग्रोथ मोमेंट. ग्रोथ मोमेंट इफ द ग्रोथ मोमेंट इज डायरेक्शनल. इफ दिस इज डायरेक्शनल एंड इफ दिस इज नॉन डायरेक्शनल. नॉन डायरेक्शनल है तो बेटा दिस वन इज द नास्टिक, पिछले क्वेश्चन में कराया था. और डायरेक्शनल है तो दिस इज द ट्रॉपिक. इतना लिखने पे 2-3 मार्क मिलेंगे और इसको आप एक्सप्लेन करोगे 2 मार्क मिलेंगे. दिस क्वेश्चन कह रही है 5 मार्क्स. नेक्स्ट है व्हाट इज इंसुलिन एंड वेयर आर सम पेशेंट्स ऑफ डायबिटीज सॉरी व्हाई आर सम पेशेंट्स ऑफ डायबिटीज ट्रीटेड बाय गिविंग इंजेक्शन ऑफ द इंसुलिन. इंसुलिन इज द हॉर्मोन्स. इंसुलिन इज द हॉर्मोन सीक्रेटेड बाय पैनक्रियाज. ठीक है. सीक्रेटेड बाय द पैनक्रियाज. व्हाई आर सम पेशेंट्स ऑफ डायबिटीज. डायबिटीज का अगर पेशेंट है तो दे आर अनेबल टू फॉर्म द इंसुलिन. ये क्या कर लेते हैं, अनेबल टू फॉर्म द इंसुलिन. और इंसुलिन नहीं बनेगा तो क्या होगा. इंसुलिन नहीं बनेगा बेटा तो अनेबल टू रेगुलेट. If insulin is no, they regulate the blood glucose level. ठीक है. ब्लड ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा तो फॉर कंट्रोलिंग ऑफ ब्लड ग्लूकोज लेवल. ब्लड ग्लूकोज लेवल को कंट्रोल करने के लिए वी रिक्वायर्ड इंसुलिन फ्रॉम आउटसाइड. बाहर से हमें इंसुलिन लेने की जरूरत पड़ती है इसलिए जो डायबिटीज के पेशेंट होते हैं उनको इंसुलिन का इंजेक्शन दिया जाता है. नेक्स्ट है व्हाट इज द यूज ऑफ आयोडाइज सॉल्ट एडवाइजेबल. Name the disease caused due to the deficiency of iodine in our diet and state one symptoms. अच्छा symptoms भी आपको बताना है. तो भाई देखो पहला what is the use of iodized salt. तो iodized salt से क्या होता है, it helps in the production of thyroxine hormone. हेल्प इन द प्रोडक्शन ऑफ थायरोक्सिन हार्मोन. थायरोक्सिन हार्मोन का प्रोडक्शन करता है विच रेगुलेट द थायरोक्सिन. हमारा हार्मोन क्या रेगुलेट करता है, मेटाबॉलिज्म. ठीक है. मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है एज वेल एज द बैलेंसिंग
बॉडी बैलेंसिंग, अगर हमारे पास नेम द डिजीज कॉज बाय द डेफिशिएंसी ऑफ आयोडीन, अगर इसकी डेफिशिएंसी होती है आयोडीन की, तो ये नहीं प्रोड्यूस हो पाएगा, थायरोक्सिन अगर नहीं बना है तो वी आर सफरिंग फ्रॉम द डिजीज गोइटर। और इसका अगर हम सिम्टम्स लिखते हैं तो सिम्टम्स क्या होता है, नेक जो होती है वो स्वेल कर जाती है, स्वेलिंग ऑफ नेक, ठीक है। तो इन अवर डाइट एंड स्टेट वन सिम्टम्स हो गया। नेक्स्ट, हाउ डू नर्व इम्पल्स ट्रेवल इन द बॉडी, एक्सप्लेन, यानी कि अगेन यू शुड हैव टू एक्सप्लेन द रिफ्लेक्स आर्क, कैसे एक्सप्लेन करोगे, जैसे पिछली बार उसमें क्वेश्चन में किया है। नेम द प्लांट हॉर्मोन्स रिस्पॉन्सिबल फॉर द फॉलोइंग, इलोंगेशन ऑफ सेल, ग्रोथ ऑफ द स्टेम, प्रमोशन ऑफ सेल डिवीजन। इलोंगेशन ऑफ सेल्स के लिए यानी ए इज द ऑक्सिन, ग्रोथ ऑफ स्टेम दैट इज गिबरेलिन, सी वुड बी प्रमोशन ऑफ सेल डिवीजन साइटोकाइनिन, फॉलिंग ऑफ सेंसेशन ऑफ लीफ, डी शुड बी योर हिबिस्किस, वन बाई टू वन बाई टू वन बाई टू वन बाई टू वन बाई टू, यानी कि द क्वेश्चन वेरी टू। ओके, नेक्स्ट है, नर्वस एंड हार्मोनल सिस्टम टूगेदर परफॉर्म इन फॉर्मेशन ऑफ कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन इन ह्यूमन बींग्स, जस्टिफाई इट्स स्टेटमेंट। ये नर्वस सिस्टम को एक्सप्लेन करना है, हार्मोनल सिस्टम को एक्सप्लेन करना है, दोनों मिल के ही हमारे बॉडी में क्या करते हैं, एक्टिविटी को परफॉर्म करते हैं। इसको कैसे एक्सप्लेन करोगे, लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल नर्वस एंड हार्मोनल सिस्टम को कोऑर्डिनेशन दिखाओगे, ठीक है। कैसे, जहाँ पे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन होता है, न्यूरोट्रांसमीटर इज द फॉर्म ऑफ केमिकल्स, और अगर स्टिमुलाई प्लांट्स या एनिमल्स दोनों मिल करके इस चीज को वर्क करते हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू एक्सप्लेन द नर्वस सिस्टम, ओके। और नर्वस सिस्टम के साथ साथ आपको हार्मोनल सिस्टम, इन दोनों का कोऑर्डिनेशन प्रॉपरली डिस्कस करना है। प्रॉपर कोऑर्डिनेशन डिस्कस करोगे, यू विल गेट द थ्री मार्क। नेक्स्ट, ओके, दिस वन इज द लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। सो एंड ऑफ द डेज, 20 क्वेश्चन ऑलमोस्ट हमारे कंप्लीट हुए, जो इंपॉर्टेंट है, एंड मैंने मार्किंग स्कीम के साथ आपको कराया है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, हैव अ ग्रेट डे।